गुड मॉर्निंग ऑल फ्रेंड्स। आज हम आपके सामने लेके आए हैं ये दो हेडफोन है हमारे पास। ये ब्लूटूथ हेडफोन है और ये वायर्ड हेडफोन है। अब इनको हम दोनों को रिपेयर करेंगे। देखते हैं, पहले दोनों में से एक को देख लेते हैं इसमें क्या दिक्कत है। इसकी वायरिंग तो है लेकिन ये टूटा हुआ है। पहले इसी को देख लेते हैं। सबसे पहले इसी को देख लेते हैं। सबसे पहले हम मीटर से इसको टेस्ट कर लेते हैं। इसके माइक्स वगैरह ठीक है, स्पीकर से या कोई दिक्कत है। मीटर को हम बीप मोड पे सेट करेंगे। माइनस को माइनस की नोट पे लगा देंगे। ये देखिए रीडिंग दिखा रहा है, सेकंड वाला नहीं दिखा रहा और थर्ड वाला दिखा रहा है। इसका मतलब ये है कि ये दोनों तो चालू है। ये शायद माइक का या ये फर्स्ट और सेकंड एक स्पीकर चालू नहीं है। तो एक बार इसको हम लगा के टेस्ट करेंगे। अब ये हेडफोन है तो इसकी आवाज़ शायद आपको आएगी नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे। अगर सुनाई देगी तो एक मिनट हम कुछ चल लेकर लेते हैं। तो दोस्तों हमने इसको लगा के टेस्ट किया है। ये दोनों ही स्पीकर नहीं चल रहे हैं। तो सबसे पहले हम ये जो यहाँ से इसका कवर निकालेंगे, क्योंकि स्पीकर यहीं से खुलता है। थोड़ा आराम से निकालें क्योंकि कपड़ा अगर फट जाएगा तो फिर ये इसका लुकिंग वाइज ख़राब हो जाएगा, तो फिर मज़ा नहीं आएगा। इसके बिना हेडफोन का कोई मज़ा नहीं है। यहाँ पे पेच है, पेच खोलेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे हम और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। और अगर आपके सुझाव या कमेंट्स हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। स्पीकर ऐसे ओपन हो गया। अब इसको हम टेस्ट करेंगे स्पीकर को पहले। ये देखिए टीप आ रही है और ये चल रहा है, ये चालू है स्पीकर। इसको खुला हुआ ही रहने देते हैं, बाद में पैक करेंगे। दूसरे वाले को भी खोल लेते हैं। ये भी ठीक है फिलहाल। इसको हम अलग साइड कर देंगे एक बार। और इसकी ये जो डिब्बी बनी हुई है इसमें टेस्ट करते हैं इसमें क्या होता है। टेप वेप लगा रखी है किसी ने इस पर। इसको ओपन करेंगे यहाँ से। टेप मेरे हाथों में चिपक रही है। इसको यहाँ से ओपन किया हमने, इसको निकाल लेंगे बाहर प्लेट को। यहाँ से देखेंगे तो इसमें 3 वायर आ रहे हैं। तीनों ठीक तरीके से लगे हुए हैं। ये जो लगे हुए हैं ये इस तरफ के स्पीकर के हो गए। अब सबसे पहले हम इधर वाले स्पीकर को टेस्ट करेंगे। कॉमन नहीं आ रहा है इसमें। इसका मतलब ये वायर ख़राब है। दूसरी वायर चेक करेंगे। दोस्तों इस स्पीकर की तो ये वायर डेट दिखा रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे भी कुछ जॉइंट वगैरह हो रखा है। हो सकता है यहाँ से कोई दिक्कत हो, तो किसी ने जॉइंट कर रखा है इसमें। इस जॉइंट को खोलते हैं हम। इसको आराम से दरक देंगे, गिर जाएगा, मिलेगा नहीं, बारीक आइटम है।
तो हमने ये जॉइंट यहाँ पे खोल लिया है और ये चारों वायर्स में सोल्डिंग करके अच्छे से जॉइंट किए हुए हैं। लेकिन अब इस जॉइंट तक चेक करते हैं हम कि यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। एक एक वायर पे लगा के एक एक टेस्ट करेंगे। देखिए फर्स्ट वाले पे ये फर्स्ट वायर ठीक है यहाँ तक। ये दूसरा टेस्ट करेंगे, दूसरा ठीक है। अब 2 बचे हैं। ये तीसरा भी ठीक है और ये फोर्थ बच गया अपने यहाँ पे। ये फोर्थ भी यहाँ तक वायर अपनी ठीक है, मतलब ये जॉइंट में कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये क्या ये जॉइंट से यहाँ तक का वायर खराब है, ऐसे भी चेक कर लेते हैं। इस स्पीकर का किया था हमने, तो ये रेड वाला है इसमें। ये देखिए रेड वाले में नहीं चल रहा है और ये दूसरा वाला, ये दोनों वायर ख़राब है, ये कहीं से खिंच चुके हैं। तो हम ये वाला वायर चेंज करेंगे। प्लस माइनस का ध्यान रखें। निशान कर ले, हमने तो निशान कर लिया, हल्का सा किया है, ये आपको दिखेगा नहीं लेकिन मेरे को दिख रहा है। ये वायर हमने निकाल लिया यहाँ से और यहाँ से भी रिमूव कर लेंगे। ये रिमूव हो गया। उसके बाद हम कोई दूसरा वायर लेंगे, अच्छा सा ऐसा ही वायर लेंगे ताकि ये बत्ता ना दिखे। देखिए ये हमने ख़राब हेडफोन है, इसकी वायर लेंगे। तो इसको इधर से काट लेंगे हम। और इतना लंबा लेना है तो यहाँ से काट लेंगे। हमने काट लिया है, तो इसको छीलेंगे। ये हमने छील लिया है। अब इसको हम 2-2 करके काम लेंगे, क्योंकि तो इसमें 4 तार है ना। तो हमने ये रेड और इसको एक कर लिया है, इसको दोनों को एक कर लिया है। अगर आपके पास डबल तार वाला हो तो आप उस हिसाब से कर लें, और अगर 4 तार हो तो ऐसे कर लें, जैसी आपकी इच्छा हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पहले इसके चारों मुंह को रांगा पिला लेंगे, थोड़ी सी पेस्ट लगाएंगे ताकि जल्दी थोड़ा हो जाए। इसमें रांगे में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि जब तक इसका नीचे का पेस्ट जलता नहीं है, जब तक ये रांगा पकड़ता नहीं है अच्छे से। ये हमने रांगा पिला लिया इनको चारों को, और इसमें से निकालेंगे इसको। थोड़ा सा टाइट जा रहा है, कोई बात नहीं, फिर भी निकालना है हमारे को इसमें से। इधर से नहीं निकल रहा, तो हम कोशिश करेंगे इधर से निकालने की।
थोड़ा सा क्या वायर हमने मोटा ले लिया कि ख़राब ना हो, इसलिए इसकी स्लिप थोड़ी सी मोटी है, लेकिन आप कोशिश करके निकालोगे तो निकल जाएगा। ये देखिए हमने बड़ी मशक्क़त के साथ इसको निकाला है, लेकिन यहाँ से हमारे थोड़े वायर डैमेज हो गए, इसलिए हम इसको काट के और दोबारा से सोल्ड करेंगे, क्योंकि फिर वही दिक्कत हो जाएगी, कोई मतलब वाली बात नहीं है। उससे बढ़िया आप थोड़ी सी मेहनत और होगी, आराम से तसल्ली से करें, कोई जल्दीबाजी नहीं है। 2 मिनट एक्स्ट्रा और लग जाए। इसको हम रंगा पिला देंगे वापस। रखना पड़ेगा। ये देखिए हमने रंगा पिला लिया है इसको बढ़िया से, दोनों वायर को। और अब इसमें डालेंगे इसमें सेट हो गया है। अब ये हमारे को माइनस प्लस का तो ध्यान है, क्योंकि हमने निशान कर लिया था यहाँ पे, ये माइनस है इसका इधर, और ये इधर इसका प्लस है। अब इसको साथ ही हम बंद कर देंगे, क्योंकि इसका काम ख़त्म हो गया है। इसके पेच यहीं पे है। ये हमने इसको पैक कर दिया है, और अब ये इसके जो 2 वायर है उनको इधर हम जोड़ेंगे। उससे पहले हम इसमें स्लिप डालेंगे ताकि हमारे जॉइंट्स अच्छे से सेट हो जाए, दिक्कत ना आए। ये हमारे पास हीट प्रूफ स्लिप है, तो अब इसके हम ये जो जॉइंट्स है तो ध्यान से करेंगे। सबसे पहले तो हमारे पास एक ये, और दूसरा कहाँ चला गया, दूसरा ये वाला है। इन दोनों में कनेक्शन होने हैं इनके, रेड और ये अर्थिंग है, बाकी कलर वाइज हो जाएंगे। तो हम इसमें स्लिप डालेंगे। सबसे पहले ये स्लिप डाल दी हमने, और सबसे पहले तो हम रेड वाले को रंगा पिलाएंगे। ये हो गया इसका प्लस, इसकी सोल्डिंग हो गई। इसके बाद में आ गया इसका माइनस, जो कि इसका माइनस और ये इधर का माइनस, क्योंकि माइनस इनका कॉमन ही होता है दोनों तरफ का। इसको भी हम रंगा पिला लेंगे अच्छे से। इसके अंदर ये भी मिला देंगे। ये जॉइंट है दोनों, ऐसे ये दोनों भी जॉइंट कर लेंगे। ये दोनों जॉइंट करने से पहले दोस्तों मैं ये देख रहा हूँ कि ये इतना सा ही टुकड़ा है वायर का, तो हम इसको हटा के और डायरेक्ट ही लगा देते हैं जॉइंट के बजाय, तो ये जॉइंट इसके पास में आ जाएगा। तो एक बार इसको हम रिमूव कर लेंगे।
ये दोनों को जोड़ देते हैं और इसका ग्राउंड को हम काट लेते हैं। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है और काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो मैं यहाँ पे इसको जोड़ के आपको फिर दिखाता हूँ। तो ये जॉइंट्स हमने कर लिए हैं इसमें। अब सबसे पहले इसको हम प्ले करके देखेंगे कि आवाज़ आई या नहीं आई स्पीकर्स में। ये देखिए दोस्तों, ये स्पीकर में आवाज़ आ रही है और इस वाले में भी आ गई है, दोनों में आ गई है। अब इसको हम फिट कर लेंगे। अब सबसे पहले तो हमने ये जो हीट स्लिप है इसको यहाँ सेट करके और इसको गर्म करेंगे ताकि ये सेट हो जाए। ये स्लिप गर्म करते ही इसमें चिपक जाती है। ये देखिए बिल्कुल सेट हो गई है। अब इसको हम अच्छे से बंद कर देंगे और इन वायर्स को इसी में सेट करेंगे और इसकी डिब्बी बंद कर देंगे, तो इससे इसका जॉइंट भी बाहर दिखाई नहीं देगा और फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। इसकी डिब्बी बंद करते हैं, हम देखते हैं कहाँ गई। ये रखी थी हमने। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल ये परफेक्ट तरीके से ठीक हो गया है और इसके जो कवर है ये हम साफ करके सुखा के धो के और फिर बाद में लगाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें चैनल को। तो हम आने वाले समय में और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाएंगे। अब ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है, ये जॉइंट वगैरह भी सारे अच्छे हो गए हैं हमारे। और अब इसको है, ये कवर्स है तो हम धो के इसमें बाद में लगाएंगे। थोड़ा सा यहाँ पे लूज है, ये तो यहाँ पे एक पेच है, तो ये इसको खोल के इसको टाइट कर देंगे और ये कवर है ना जो हम धो के लगाएंगे ताकि अच्छे से अच्छा लगे। बिल्कुल अजीब सा लगता है, गंदा गंदा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।